हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। स्वागत है आपका अपना चैनल स्टडी विद नारायण में। दोस्तों, आज हम लोग रेलवे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखेंगे जो कि जीडीसी का क्वेश्चन है। डिपार्टमेंटल जो एग्ज़ाम होता है वो 2021 का क्वेश्चन है, जिसमें कि स्टेशन मास्टर और गुड्स गार्ड और कॉमर्शियल कम टिकट क्लर्क और सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट से संबंधित एक क्वेश्चन था। तो फ्रेंड्स, हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का क्वेश्चन, जो कि आने वाला जो भी एग्ज़ाम है, चाहे वह जीडीसी हो या रेलवे एनटीपीसी का 2024-25 में जो एग्ज़ाम होने वाला है, या टेक्नीशियन, उसके लिए एक अति महत्वपूर्ण क्लास होने वाला है। इसमें केवल हम लोग जनरल जीएस साइंस का क्वेश्चन देखेंगे, जनरल जीएस और साइंस का। क्वेश्चन था, जाने माने राफेल नडाल निम्नलिखित में से किस खेल से जुड़े हुए हैं। तो राफेल नडाल जो कि स्पेन का टेनिस खिलाड़ी हैं, और जो इम्पोर्टेंट खिलाड़ी पूछता है टेनिस में वह रोजर फेडरर स्विट्जरलैंड और नोवाक जोकोविच सर्बिया का। अगला क्वेश्चन, किस राष्ट्रीय नेता को लोकमान्य के नाम से जाना जाता था। तो बाल गंगाधर तिलक। नेक्स्ट, मदरबोर्ड का काम क्या है। तो मदरबोर्ड सभी सर्किट और घटकों को एक साथ रखता है। कंप्यूटर का से संबंधित ये क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन, बीसीजी का टीका किस रोग से बचाव के लिए दिया जाता है। तो क्षय रोग। योजना आयोग के पहले अध्यक्ष कौन थे। तो योजना आयोग जो कि 15 मार्च 1950 को आया था, उसके पहले अध्यक्ष थे। योजना आयोग के अध्यक्ष चूँकि प्रधानमंत्री होते हैं थे, तो उसके पहले अध्यक्ष हो जाएंगे जवाहरलाल नेहरू। और वर्तमान में योजना आयोग की जगह नीति आयोग लाया गया है, जिनके भी अध्यक्ष प्राइम मिनिस्टर होते हैं। पहले इनके सीईओ थे योजना आयोग का अमिताभ कांत। अब अभी में कौन सीईओ है वो हम लोग देख लेते हैं योजना आयोग का। वर्तमान में नीति आयोग के वाइस चेयरमैन हैं सुमन बेरी, और सीईओ हैं बी आर सुब्रमण्यम। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसकी ऊष्मा क्षमता अधिक है। तो पानी, बेंजीन, लोहा और सोना में सबसे ज़्यादा ऊष्मा क्षमता किसका हो जाएगा। तो पानी का। नेक्स्ट क्वेश्चन, रॉकेट को आगे बढ़ाने के लिए ईंधन में निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है। तो रॉकेट को आगे बढ़ाने के लिए ईंधन में जो उपयोग किया जाता है वह हाइड्रोजन का। अगला, सिरोसिस एक ऐसी बीमारी है जो निम्नलिखित में से किस अंग को प्रभावित करती है। तो सिरोसिस जिगर को प्रभावित करता है। तो यकृत यानी जिगर। सिरोसिस यकृत की कैंसर के बाद सबसे गंभीर बीमारी है। लीवर प्रत्यारोपण के अलावा इसका कोई और दूसरा ऑप्शन नहीं है ठीक करने का। तो सिरोसिस जिगर से संबंधित रोग है। आस्क दिशा किस भारतीय संगठन का एक ऑनलाइन चैटबॉट है। तो आस्क दिशा IRCTC भारतीय रेलवे खानपान और पर्यटन निगम का एक ऑनलाइन चैटबॉट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तूफान में कुछ घरों की छतें उड़ जाती है, किस कारण ऐसा होता है। तो तूफान में कुछ घरों की छतें उड़ जाती है, वैसा बर्नौली प्रमेय के कारण होता है। बर्नौली थ्योरम से ट्रेन आने पर पटरी के आसपास के पेपर का भी उड़ जाना, हवाई जहाज़ के पंखे का वक्र होना, और बेसबॉल में वक्रता देने के लिए टाँके लगाए जाते हैं, ये सारा बर्नौली थ्योरम पर आधारित है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा रोग विषाणु से नहीं होता है। तो विषाणु से होने वाला जो रोग नहीं है वह हो जाएगा हैजा, जो कि हैजा विब्रियो कॉलेरी नामक जीवाणु से होता है। बाकी हेपेटाइटिस, चिकन पॉक्स, डेंगू सब विषाणु से होता है। यहाँ पे हम लोग जान लेते हैं विषाणु से होने जाने वाले रोग। विषाणु से होने वाले रोग का एक शॉर्टकट ट्रिक भी है। रेखा 6 इंच टॉपी महंगा है, ऐड करो 2 बूंद जिंदगी के। वहाँ से रेबीज, हर्पीज, हेपेटाइटिस, ट्रेकोमा, एड्स, छोटी माता, गलसोत, खसरा, मेनिंजाइटिस, पोलियो, चेचक, डेंगू और इन्फ्लुएंजा, ये हो जाएगा वायरस जनित रोग। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस पदार्थ में केवल एक तत्व होता है। तो रेत, संगमरमर, हीरा और ग्लास, इन सबों में जो एक तत्व हो जाएगा वह हीरा में, जो कि कार्बन का अपरूप होता है, मीन्स इसमें केवल कार्बन पाया जाता है। बाकी रेत और ग्लास में सिलिकेट रहता है, और संगमरमर में कैल्शियम कार्बोनेट का मिक्सचर CaCO3। अगला, ओम किसकी इकाई है। तो ओम प्रतिरोध की इकाई है, यानी रेजिस्टेंस। इसी में अगर पूछता विद्युत चालकता
की इकाई, तो विद्युत चालकता की इकाई सीमेंस हो जाता है या पर ओम। नेक्स्ट क्वेश्चन, मॉनिटर, प्रिंटर, डिस्क ड्राइव, कीबोर्ड, माउस निम्नलिखित में से किस श्रेणी में शामिल है? तो सब हार्डवेयर में आता है। मॉनिटर जो कि हार्ड ड्राइव, प्रिंटर भी हार्ड ड्राइव, डिस्क ड्राइव, कीबोर्ड, माउस सारा हार्डवेयर में आता है। मॉनिटर आउटपुट डिवाइस है, प्रिंटर भी आउटपुट डिवाइस, कीबोर्ड इनपुट डिवाइस और माउस इनपुट डिवाइस है। अगला क्वेश्चन, स्वच्छ आकाश का नीला रंग किसके कारण होता है? तो स्वच्छ आकाश का नीला रंग प्रकाश का फैलाव, प्रकाश का परिकिरण के कारण से होता है। निम्नलिखित में से वह कौन सी समयावधि है जिसके दौरान कंप्यूटर खराब रहा हो या ठीक से काम नहीं कर रहा हो? तो वह हो जाएगा डाउन टाइम। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक ट्रेन में हमेशा क्या होता है? तो ये रीजनिंग का क्वेश्चन था। एक ट्रेन में हमेशा इंजन रहता है। कौन सा तत्व विद्युत का उत्तम चालक है? तो स्टील, सोना, कॉपर, चांदी में सबसे ज़्यादा विद्युत का सुचालक हो जाएगा, वो हो जाएगा चांदी मीन सिल्वर। बंगाल किस वर्ष फिर से एकीकृत हुआ था? तो बंगाल विभाजन 16 अक्टूबर 1905 को हुआ था और 1911 को इसे एकीकृत किया गया था। उस समय जो बंगाल का शासक था मीन्स भारत का वायसराय लॉर्ड हार्डिंग हो जाएगा 1911 में। बिजली के बल्ब का फिलामेंट किस तत्व से बना होता है? या तो बिजली के बल्ब का फिलामेंट टंगस्टन धातु से बना होता है। टंगस्टन जिसका कि मेल्टिंग पॉइंट 3422 डिग्री सेल्सियस होता है। अगला, सूर्य का निम्नलिखित में से कौन सा भाग केवल पूर्ण सूर्य ग्रहण के दौरान ही आसानी से दिखाई देता है? तो कोरोना, सूर्य का दिखाई देने वाला भाग सूर्य ग्रहण के समय वह हो जाएगा कोरोना। सूर्य ग्रहण अमावस्या के दिन, जबकि चंद्र ग्रहण हमेशा फुल मून के दिन यानी पूर्णिमा के दिन होता है। सूर्य ग्रहण जब होता है तो सूर्य और पृथ्वी के बीच चंद्रमा आ जाती है, और चंद्र ग्रहण जब होता है तो सूर्य और चंद्रमा के बीच में पृथ्वी आ जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? तो समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा जाता है। अगर ईरान का नेपोलियन पूछता तो नादिर शाह का। सिकंदर के आक्रमण के समय निम्नलिखित में से किस राजवंश का शासन था? तो सिकंदर के आक्रमण के समय नंद वंश का शासन था। सिकंदर के हमले के समय संपूर्ण उत्तर भारत व मगध वंश में के अंतर्गत नंद वंश का शासक था घनानंद का, परंतु युद्ध में घनानंद की मृत्यु हो गई थी। अगला, हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर काम करता है? तो हाइड्रोजन बम न्यूक्लियर फ्यूजन मीन्स परमाणु संलयन के सिद्धांत पर काम करता है। हाइड्रोजन बम के सिद्धांत अनियंत्रित परमाणु संलयन पर आधारित होता है। सूर्य और तारे का नाभिकीय संलयन द्वारा प्रकाश का उत्पन्न होता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व बौद्ध धर्म से संबंधित नहीं है? तो अश्वमेध, महायान, निर्वाण और संघ। इन समूह में अश्वमेध ये सनातन धर्म से संबंधित है, बाकी महायान, निर्वाण, संघ बौद्ध धर्म से संबंधित है, तो यहाँ नहीं पूछा था, तो अश्वमेध हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में लौह अयस्क का प्रमुख निर्यात होता है? तो भारत में लौह अयस्क का प्रमुख निर्यात होता है मुर्मुगांव जो गोवा में पोर्ट है वो। उड़ीसा इज द लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ आयरन ओर इन इंडिया। भारत में सबसे ज़्यादा आयरन ओर उड़ीसा में होता है, उसके बाद कर्नाटका में। और देशों में अगर आयरन ओर का सबसे ज़्यादा उत्पादक पूछता तो चीन, फिर ऑस्ट्रेलिया, ब्राज़ील तीसरा में, चौथा भारत में। राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस निम्नलिखित में से किस तारीख को मनाया जाता है? तो 11 अप्रैल को राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस 11 अप्रैल को मनाया जाता है। वी थिंक डिजिटल किस वैश्विक तकनीकी कंपनी का डिजिटल साक्षरता कार्यक्रम है? तो वी थिंक डिजिटल जो कि फरवरी 2020 में लॉन्च हुआ था, फेसबुक कंपनी का डिजिटल साक्षरता कार्यक्रम है। हर्ष की जीवनी हर्षचरित निम्नलिखित में से किसने लिखी थी? तो हर्ष की जीवनी हर्षचरित बाणभट्ट ने लिखी थी। प्राचीन भारत का और भी कुछ महत्वपूर्ण पुस्तक देख लेते हैं। गीत गोविंद जयदेव अष्टाध्यायी पाणिनि के द्वारा लिखा गया है। रामायण वाल्मीकि, महाभारत वेदव्यास, विक्रमांक चरित विल्हन, पृथ्वीराज रासो, चंद्रबरदाई, राजतरंगिणी कल्हन, अर्थशास्त्र चाणक्य के द्वारा, हर्षचरित कादम्बरी बाणभट्ट,
महाभाष्य पतंजलि के द्वारा, और कुमार संभवम, अभिज्ञान शाकुंतलम, विक्रमोर्वशीयम, ये सब कालिदास लिखे हैं। विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल का नाम क्या है? तो विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल सहारा डेजर्ट, जो कि अफ्रीका महाद्वीप में पाया जाता है। और भी जो इम्पोर्टेंट मरुस्थल है वो भी हम लोग देख लेते हैं। टकलमकान मरुस्थल शिजियांग चीन में। संसार का सबसे बड़ा मरुस्थल सहारा। दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा मरुस्थल थार, जो कि भारत पाकिस्तान सीमा पे है। गोबी मरुस्थल मंगोलिया में है। नुबियन मरुभूमि सूडान में। मोजे मरुस्थल संयुक्त राज्य अमेरिका। कालाहारी मरुस्थल बोत्सवाना। विश्व का सबसे बड़ा शीत मरुस्थल गोबी। विश्व का सबसे शुष्क मरुस्थल अट्टाकामा। सहारा मरुस्थल उत्तरी अफ्रीका में। कालाहारी रेगिस्तान दक्षिणी पश्चिमी अफ्रीका में, और अट्टाकामा मरुस्थल चिली में है। नेक्स्ट, वृक्ष की आयु का निर्धारण कमोवेश सही किसके द्वारा किया जा सकता है? तो वृक्ष की आयु का निर्धारण तने में वलियों की संख्या गिनकर किया जाता है। दिए गए पोषक तत्वों में दूध किसका खराब स्रोत है? तो दिए गए जो पोषक तत्व है वह दूध विटामिन सी का खराब स्रोत है, क्योंकि दूध में विटामिन सी नहीं पाया जाता है। विटामिन सी खट्टे खाद्य पदार्थों या फिर सिट्रिक्स फ्रूट्स में पाया जाता है, जैसे आंवला, नारंगी, नींबू, संतरा, अंगूर, टमाटर, इन सबों में। भारतीय रेलवे लाइन 1853 में खोली गई थी। बम्बई से थाने के बीच 16 अप्रैल 1853 को। कुल लंबाई 34 किलोमीटर थी। और अगर इसी में विश्व का पहला रेलवे पूछता तो 1825 में इंग्लैंड में। प्रकाशीय तंतु किसका सिद्धांत कार्य है? तो प्रकाशीय तंतु पूर्ण आंतरिक परावर्तन मीन टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन का कार्य है। अन्य उदाहरण में हीरा अत्यधिक चमकता है, यह भी टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के कारण होता है। रेगिस्तान में मरीचिका तथा ठंडे प्रदेशों में मरीचिका दिखाई देती है। एंड कांच का चटका हुआ भाग चमकीला दिखाई देता है। सब मरीचिका के कारण पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण होता है, मीन टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन से। प्रकाशीय तंतु, हीरा का चमकना, फिर मरुस्थल में मरीचिका का बनना, कांच का चटका हुआ भाग चमकीला दिखाई देना, सब टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन पे। किस गवर्नर जनरल का संबंध डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स से था? तो लॉर्ड डलहौजी, जिनका कि 1848 से 1854 इसका शासनकाल था। डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स से यही संबंधित थे। इंसुलिन का स्राव निम्नलिखित में से किस ग्रंथि से होता है? तो इंसुलिन का स्राव अग्नाशय ग्रंथि से होता है। अग्नाशय ग्रंथि से इंसुलिन का स्राव होता है। और भी जो हार्मोन है वो भी हम लोग देख लेते हैं। थॉमसन एडिसन को अंतःस्रावी विज्ञान का जनक कहा जाता है। अंतःस्रावी तंत्र के अध्ययन को एंडोक्राइनोलॉजी कहते हैं। मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि अगर पूछा जाता तो यकृत। मानव शरीर की सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि थायराइड ग्रंथि। एड्रिनल हार्मोन को करो या मरो हार्मोन भी कहा जाता है। डू और डाई एड्रिनल हार्मोन। अगला, भारत की संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? तो भारत की संविधान सभा के अध्यक्ष पहले अस्थायी अध्यक्ष सच्चिदानंद सिन्हा को बनाया गया था 9 दिसंबर 1946 को। 11 दिसंबर 1946 को अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को बनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, चंद्रमा पर किस वस्तु का भार बराबर होता है? तो चंद्रमा पर किसी वस्तु का भार बराबर होता है। तो चंद्रमा पर किसी वस्तु का भार पृथ्वी के भार से कम होता है, 1/6 भाग होता है। जब ध्वनि तरंग वायु से जल में गमन करती है तो जो मात्रा अपरिवर्तित रहती है वह क्या हो जाएगा? तो जब कोई तरंग एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाता है तो उसका आवृत्ति मीन्स फ्रीक्वेंसी चेंज नहीं होता है, बाकी उसका वेलोसिटी, इंटेंसिटी और वेवलेंथ सब चेंज हो जाता है। तो फ्रेंड्स, ये था नॉर्थ रेलवे का जो जीडीसी का क्वेश्चन पूछा हुआ था जनरल जीएस का, वो हम लोग देखे। लगभग 35-36 क्वेश्चन था, जो कि बहुत कम समय में देखे, और साथ में कुछ एक्सप्लेनेशन भी। फ्रेंड्स, चैनल में जो भी नए होंगे प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, और वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद। मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक आप सब अपना ख्याल रखिएगा।